Hello everyone, welcome back to my channel Ashwin White is a YouTube technical channel, and here's my new video how to fix no display in HP laptop or how to replace motherboard of HP laptop. Alright, let's begin the video. Alright, first of all आपको डायग्नाइज करना है कि क्या इशू एग्जैक्ट इशू क्या है, ठीक है। तो उसके लिए आपको मैं बेसिक सिखाऊंगा, डिटेल में दूसरा वीडियो बना रहा हूँ, उसको ज़रूर चेकआउट कीजिए, ठीक है। ओके, ये पावर ऑन कर दिया बट नो डिस्प्ले है। ओके, इसको कैसे पता लगाते हैं, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये कैप्स लॉक ब्लिंकिंग, उसको पता लगाना है। अगर नहीं आता है वो ब्लिंकिंग का बेब्स में वो वीडियो डिटेल में बनाऊंगा। नहीं आता है तो कंट्रोल ऑल्ट वी प्लस पावर बटन दबाने से नहीं आया, ठीक है। ओके, तो ये श्योर मदरबोर्ड से रिलेटेड है। ओके, तो हम लोग विदाउट वेस्टिंग माई टाइम और योर टाइम ये लैपटॉप को खोल देते हैं। ओके, लेट्स इसको थोड़ा जल्दी करता हूँ। ओके, सो इसका मेन इश्यू पता लग चुका है, हम लोगों को इसका चेंज करना है मदरबोर्ड। ओके, तो मदरबोर्ड कैसे रिप्लेस करते हैं, आपको क्या क्या स्क्रूज खोलना है। फर्स्ट ऑफ ऑल ये रबर शीट रिमूव कर दीजिए, उसके नीचे स्क्रूज रहेगा, सभी स्क्रूज को रिमूव कर दीजिए, ठीक है। ये प्लस स्क्रूज है तो आप नॉर्मल स्क्रू ड्राइवर से भी ओपन कर सकते हो, नो इशू। ओके, तो ये मैं सभी स्क्रूज को ओपन करके साइड में रख देता हूँ। वेल गाइस, ये थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है मेरे को, ठीक है। वॉइस क्रैक हो रहा होगा क्योंकि वैसे ही है भाई का इशू, ठीक है, आप समझ गए होंगे। ओके, तो इसको रिमूव कैसे करते हैं, तो साइड में आपको साइड से रिमूव करना है। उसके लिए आपको कुछ ATM जैसा मैंडेटरी है, ठीक है। मैं ATM जैसा यूज़ कर रहा हूँ अभी, हालांकि इसका टूल्स मिलता है तो आप मार्केट से कहीं से भी उठा सकते हो, ठीक है। तो इसका एजेस पे ट्राई कीजिए ये मतलब घुसाने के लिए। अगर नहीं घुस रहा है तो आपको थोड़ा सा ट्रिक यूज़ करना पड़ेगा। नो, दैट्स नॉट अ ट्रिक बट ये थोड़ा सा आइडिया है। तो इसको नॉर्मली हम लोग ओपन नहीं कर सकते, तो थोड़ा सा मैं प्रेशर लगाऊंगा स्क्रू ड्राइवर से। ये देखिए, ये यहाँ पर साइड से आ रहा है। ओके, ये आ गया। ओके, तो मैं यहाँ पर ATM को फंसा दूंगा एंड धीरे धीरे करके इसको रिमूव करूँगा। हालांकि इसमें कोई ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है क्योंकि अगर ये ज़्यादा प्रेशर लगेगा तो टूट जाएगा। ओके, यहाँ पर रिमूव नहीं हो रहा है तो मतलब यहाँ पर स्क्रू मैंने नहीं खोला है। ओके, ये रहा। तो इसको सभी रिमूव, हाँ ये मैंडेटरी आप चेक करके ही रिमूव कर लेना, नहीं तो आप तोड़ दोगे, ठीक है, कैबिनेट को तोड़ दोगे। तो आप केयरफुली चेक करके, डबल क्रॉस चेक करके आप स्क्रू सभी खोल देना। उसके बाद धीरे धीरे करके ATM से एजेस तक प्रेशर देना, ठीक है। वो ऊपर की तरफ प्रेस कर देना, वो अपने आप रिमूव होता जाएगा, ठीक है। तो सिंपली ये इजी प्रोसेस है, आप घर पे ही कर सकते हो। आपको कोई टेक्नीशियन की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है। दुकान में जाएगा तो बहुत चार्ज कर देगा, ठीक है। तो सिंपली आपका मॉडल चेक कीजिए, आपका कौन सा लैपटॉप है, उसके हिसाब से आप मदरबोर्ड चेकआउट कीजिए, या तो हेल्प लीजिए दुकानदार से कि कौन सा मदरबोर्ड लगाना है। तो ये वीडियो देख लीजिए, भाई ने आपके लिए रेडी कर दिया है, ठीक है। ये कैबिनेट ओपन होने के बाद आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा कि क्या क्या कहाँ से करते हैं एंड आप इजीली रिमूव मतलब रिप्लेस कर सकते हो कोई भी पार्ट। ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर ऊपर ये केबल्स अनप्लग कर देते हैं, उससे पहले यहाँ पर शॉर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो कोई भी काम करना हो तो पहले बैटरी को रिमूव करना मैंडेटरी हो जाता है, नहीं तो आपका ये मदरबोर्ड या कोई भी कंपोनेंट शॉर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो मे भी बैटरी भी शॉर्ट हो सकता है, बैटरी भी डैमेज हो सकता है, तो बैटरी को पहले रिमूव कर देना है, ठीक है। तो बैटरी का स्क्रूज यहाँ पर 4 है, मैं इसको धीरे धीरे घुमा के रिमूव कर देता हूँ केयरफुली कि आप
थोड़ा सा ये यहाँ पर एक स्क्रू है, ये लगा देता हूँ पहले मदरबोर्ड का, इसके बाद ये वैन वाला लगाएंगे। ओके, इसको वैन वाला में लगा देता हूँ, इसको फिटिंग। वो केबल क्यों अनप्लग नहीं किया आप लोग भी मत कीजिए, क्योंकि आप तोड़ दोगे जब वो लगाओगे ना, वो नहीं घुसेगा आसानी से, तो उसको मत छूना। वो एंटीना 2 वायर लगा है, उसको मत छूना, उसको अवॉइड ही करना। अगर कंपलसरी है, आपको लगाना आता है तो तभी उसको छेड़खानी करना, वरना मत करना, वो नहीं तो प्रॉब्लम हो जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया, इसको लगा दिया। एंड ये मदरबोर्ड का थोड़ा सा यहाँ पर लगाना है, मदरबोर्ड का भी एक स्क्रू मैंने टाइट कर दिया, तो ये स्टिक हो गया हमारा टॉप कवर से। ठीक है, टॉप कवर यानी कि टच पैड एंड कीबोर्ड का कॉम्बिनेशन जो है उसको टॉप कवर बोलते हैं। तो टॉप कवर में कनेक्ट कर दिया हम लोगों ने, मदरबोर्ड नहीं एक्चुअली ये लास्ट वाला भी है, इसको भी कनेक्ट कर, मतलब स्क्रू टाइट कर देते हैं। ओके, एंड ये सभी करने के बाद हम लोगों का ऑलमोस्ट हो चुका है, बैटरी भी इंस्टॉल कर दिया। ठीक है, ओके, मैंने स्किप कर दिया थोड़ा सा वीडियो। ठीक है गाइस, एंड लेट्स चेक दिस लैपटॉप। ओके, हम लोगों ने अभी भी इंस्टॉल किया है इस लैपटॉप को, तो ये हुआ कि नहीं हुआ देखते हैं। ओके, कैमरा को थोड़ा सा बना देता है। For new videos,